इसे एक बार तुम पियो तो इसे पीने के बाद तुम खुद को सैंसा मानने लगोगे। सारी दुनिया तुम्हारे सामने छोटी सी दिखाई देगी। पर एक चीज है, इसे आधा पीना, वो भी पानी मिला। अरे नोबिता ये क्या किया? टूटिए, अपने बाप कुछ खाएगा। देख सुनियो, वो नोबिता आ रहा है। नोबिता क्या मैं चाहूँ तेरे बाप को ना करूँ तो काम है टूआ। सारे नोबिता तेरी ये हिम्मत, साले गंडे सांड धरती के बोझ, चल निकल। और तू इलोन मस्क की छठी औलाद, एक बात तो बता, तेरा बाप ऐसा करता है कि हर तीसरे दिन तो एक चांद पे ले आता है। नोबिता इसकी माँ का आयरी आया था। नोबिता कह दो भाई, ठप देखो ठप। नोबिता नोबिता तेरे इसी के चक्कर में हर बार फेल हो जाता हूँ। चल निकल।